बॉडी स्कैन टेक्निक में आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। अब तक आप फोकस्ड अटेंशन की जो एक्सरसाइजेस है वो परफॉर्म कर रहे थे। माने एक ही ऑब्जेक्ट पे अपना ध्यान केंद्रित करके रखना, चाहे वो बेल की आवाज़ हो, पंछियों की आवाज़ हो या अपनी सांस हो। एक छोटे से हिस्से में अपने मन को केंद्रित करना, ये फोकस्ड अटेंशन टेक्निक आप अब तक प्रैक्टिस कर रहे थे। अब इस हफ्ते में हमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण पड़ाव पार करना है। इस टेक्निक में हम लोग अपनी बॉडी का पूरा स्कैन करेंगे, सजगता पूर्वक, पूर्ण जागृत अवस्था में, पूरे होश की अवस्था में हम अपने पूरे शरीर की यात्रा करने वाले हैं। इस टेक्निक का मुख्य उद्देश्य है अपने शरीर की जो संवेदनाएं हैं उन्हें जान लेना और उनके प्रति कोई प्रतिक्रिया नहीं करना। हर क्षण अपने शरीर में कुछ ना कुछ संवेदना हो रही है, चाहे वो स्थूल संवेदना है या सूक्ष्म संवेदना है। कोई पीड़ा है, कोई खुजली है, कोई चुभन सी है, कोई फड़कन सी है, कोई धड़कन सी है, और भी कई सारी संवेदनाएं जो अपने शरीर में हर वक्त उठ रही होती है। इन सारी संवेदनाओं का हमें निरीक्षण करना है और ये निरीक्षण करने के लिए अपने शरीर की पूरी यात्रा हम लोग करेंगे। इस टेक्निक में हम अपने ब्रेन के इमोशनल हिस्से को, माने जो हिस्सा इमोशन से संबंध रखता है, ऐसे हिस्से को हम ट्रेनिंग दे रहे हैं और उसकी जो संवेदनशीलता है, प्रतिक्रिया करने की जो उसकी आदत है, उसे हम कम करेंगे। हमारे मन का ये हिस्सा जो भावनाओं से जुड़ा हुआ है, ये हर वक्त प्रतिक्रिया करते ही रहता है और इसी वजह से हमारी जो भावनाएं हैं ये बहुत ज़्यादा तीव्र होती जाती है। और इस हफ्ते में हम अपने मन के उसी हिस्से को ट्रेनिंग देने वाले हैं और ऐसा संकल्प करेंगे कि अपने शरीर को पूरी तरह से स्थिर रखेंगे, जरा भी हिलाएंगे नहीं, जरा भी मूवमेंट नहीं करेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, अपने शरीर की जरा सी भी हलचल नहीं होने देंगे। हमारा जो नैसर्गिक स्वभाव है वो कुछ ऐसा है कि अगर शरीर पर कहीं भी कोई खुजली उठती है, कोई चुभन सी होती है, कोई मच्छर काटने वाली संवेदना जागती है, तो हम उसे तुरंत प्रतिक्रिया करते हैं। अगले 10 मिनट में अपने शरीर में कहाँ कहाँ खुजली हो रही है, कोई संवेदना हो रही है, जो कोई भी संवेदना हो रही है, उसे बस जानने का काम करेंगे, उसे जरा भी प्रतिक्रिया नहीं करेंगे और जानेंगे कि ये खुजली कहाँ से उठी है और दूसरी जगह कहीं जाती है या दूसरी जगह और कोई नई खुजली उठती है। बस इसे जान लेंगे, कोई प्रतिक्रिया नहीं करेंगे और कितनी लंबाई तक, कितनी दूरी तक, कितने समय के लिए ये खुजली वहाँ बनी रहती है, इसे जान लेंगे, इसका निरीक्षण करेंगे। पूरी प्रक्रिया के दौरान शरीर को बिल्कुल भी हिलाएंगे नहीं और खुजाने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं करेंगे। इसके लिए कोई शांत जगह चुन ले, अपना शरीर स्थिर कर ले, रीढ़ की हड्डी सीधी रखे। आप चेयर में बैठ कर के भी इसे कर सकते हैं या फिर जमीन पर पालथी मारकर बैठ सकते हैं। अपने सांस को नॉर्मल रखे, नैसर्गिक रखे, उसे बदलने की कोशिश नहीं करेंगे, जैसा भी है वैसा उसे चलने देंगे और सांस के चलते हुए अपने छाती की कोई हलचल हो रही है या पेट की कोई हलचल हो रही है, ये सांस अंदर आती है तो ये पेट अंदर जाता है या बाहर आता है, इसे जानेंगे। सांस जब अंदर आती है और बाहर जाती है तो छाती पर इसकी क्या प्रतिक्रिया होती है, इसे जानेंगे। कृत्रिम तरीके से कुछ भी नहीं करेंगे, जैसा भी नैसर्गिक तरीके से हो रहा है उसे बस होने देंगे और उसे जानने का काम करेंगे। अपना सारा ध्यान अपनी सांस पर लाए, 100% अटेंशन सांस पर लाए। सांस के आवागमन को जान लेंगे, ये सांस बाहर जा रही है, ये सांस भीतर आ रही है, ये सांस फिर से बाहर जा रही है, फिर से अंदर आ रही है, बस जान लेंगे।
अब मन को शरीर के अलग अलग हिस्सों पर केंद्रित करेंगे। अब अपना सारा ध्यान अपने तलवों पर ले जाएंगे। तलवे जमीन को स्पर्श कर रहे हैं, तो ये स्पर्श कैसा है ये जान लेंगे। अब अपना दायां पैर जमीन पर कहाँ स्पर्श कर रहा है इसे जानेंगे। अपना ध्यान दाएं पैर की उंगलियों में, दाएं पैर की एड़ी, टखना, पिंडली से गुजारते हुए घुटने तक का सारा क्षेत्र जान लेंगे। एक तरीके से अपने मन का अपने शरीर से संवाद हो रहा है, तो एक एक अवयव से मन गुजारेंगे और उसे बड़े ध्यान से देखेंगे। वहाँ कौन सी संवेदना है, वहाँ क्या हो रहा है इसे जानेंगे। कोई स्पर्श हो रहा है, कहीं दर्द हो रहा है, कहीं कुछ चुभ रहा है, या और कोई स्पर्श, और कोई हवा का स्पर्श, कपड़े का स्पर्श, गर्म स्पर्श या ठंडा स्पर्श, या कोई अकड़न सी, जैसा भी है उसे जानेंगे। ये करते समय अगर मन भटक जाए तो उसे फिर से इसी काम पे ले आए, और मन भटक गया इस वजह से बुरा नहीं मानेंगे, बस भटक गया इतना जान ले, और जैसे ही होश आए कि ये भटक चुका है इसे फिर से अपने काम पे ले आए और संवेदना जानने के काम में इसे फिर से लगा दे। अब अपना ध्यान बाएं पैर पे ले जाएंगे। बाएं पैर की उंगलियां, एड़ी, टखना, पिंडली और घुटने तक का सारा क्षेत्र एक एक करके जान लेंगे। धीरे धीरे एक एक अंग से मन गुजारेंगे, छोटे छोटे हिस्से पर मन केंद्रित करेंगे और वहाँ क्या हो रहा है इसे जानेंगे। अगर कोई संवेदना न मिले तो आधे मिनट से 1 मिनट तक एक जगह रुक जाए। ध्यान से समझने की कोशिश करें कि कोई संवेदना है या नहीं। कोई संवेदना नहीं मिली तो फिर से बुरा नहीं मानेंगे, आगे बढ़ जाएंगे। कोई संवेदना मिल जाए तो भी कोई प्रतिक्रिया नहीं करेंगे, अच्छा नहीं मानेंगे, और संवेदना नहीं मिली तो भी बुरा नहीं मानेंगे। यहाँ खुजली हो रही है, या दर्द हो रहा है, या चुभ रहा है, बस इतना जान लेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। अब दाएं घुटने से लेकर कमर के हिस्से तक का सारा क्षेत्र जान लेंगे। बड़े ध्यान से देखेंगे यहाँ कोई संवेदना मिलती है। अब बाएं घुटने से लेकर कमर के हिस्से तक का सारा क्षेत्र जान लेंगे। अपने मन को धीरे धीरे वहाँ से गुजारेंगे, घुटने से लेकर कमर तक, और कोई संवेदना है तो उसे जान लेंगे, नहीं है तो आगे बढ़ जाएंगे। बस आधे मिनट के लिए या फिर 1 मिनट तक रुक कर देखेंगे कोई संवेदना मिलती है। अगर संवेदना मिल जाए तो बस उसे जान लेंगे। अब कमर का सारा हिस्सा जान लेंगे, शरीर के निचले अंगों से मन गुजारेंगे और कमर के हिस्से को भी पूरा जान लेंगे। कहीं कोई संवेदना है, कहीं कोई खुजली है, कहीं कुछ दर्द हो रहा है, कहीं किसी भी प्रकार की संवेदना है। अगर नहीं है तो कहीं कुछ तो स्पर्श हो ही रहा होगा। जमीन का स्पर्श हो सकता है, कपड़ों का स्पर्श हो सकता है, बस उसे जान लेंगे। किसी भी अच्छे या बुरे के चक्कर में नहीं पड़ना है। अच्छी संवेदना है तो अच्छी नहीं मानना है, और बुरी संवेदना है, दर्द है, चुभन है, तो भी उसे बुरा नहीं मानना है, बस जानने का काम करना है। अब अपने पीठ के हिस्से को जानना है, तो कमर से लेकर कंधों तक का सारा क्षेत्र अपने मन को स्कैनर की तरह धीरे धीरे ऊपर की ओर सरकाते हुए जानेंगे कहाँ किस प्रकार की संवेदना हो रही है। कोई दर्द है, कोई भारीपन है, कोई पीड़ा है, कोई हल्कापन है, रीढ़ की हड्डी में कहीं कोई हलचल सी महसूस हो रही है, किसी प्रकार की संवेदनाएं, छोटी छोटी सूक्ष्म संवेदनाएं हो सकती है, या कोई दर्द, कोई पीड़ा, कोई भारीपन सा हो सकता है, बस उसे जान लेंगे। यूँ पूरी पीठ का निरीक्षण कर लेंगे। जान ले अपनी पीठ सीधी है या झुकी हुई है। अगर झुकी हुई है तो उसे सीधा कर लेंगे। अब शरीर के अगले हिस्से का पूरा निरीक्षण करेंगे। नाभि के नीचे वाले क्षेत्र से लेकर गले तक का सारा हिस्सा
धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए जानेंगे नीचे से ऊपर की ओर। पेट की इस समय स्थिति क्या है? पेट में कोई भारीपन सा है, कोई हेवीनेस है, कहीं कोई संवेदना महसूस हो रही है, दर्द है या हल्कापन है? बस इसे जान लेंगे। छाती के क्षेत्र में देखेंगे, वहां कोई संवेदना मिलती है, कोई हेवीनेस, कोई सूक्ष्म सूक्ष्म संवेदनाएं। अगर कुछ नहीं मिले तो कम से कम कपड़े का स्पर्श तो मिल ही जाएगा, बस उसे जान लेंगे। कहा कोई खुजली सी है, कहीं धड़धड़ है, कहीं कोई जलन सी है, इसे जान लेंगे। कोई संवेदना न मिले तो सांस की वजह से पेट या छाती में कोई हलचल सी है, उसे जान लेंगे। सांस भीतर जाते हुए पेट पे उसका क्या असर होता है, छाती पे उसका क्या असर होता है, और सांस बाहर छोड़ने के बाद पेट की स्थिति कैसी होती है और छाती की स्थिति कैसे होती है, इसे महसूस कर ले। अब अपने मन को दाएं कंधे से लेकर बाह से गुजारते हुए कोहनी तक ले जाएंगे। कोहनी से धीरे धीरे आगे बढ़ाते हुए पंजों तक का सारा क्षेत्र जानेंगे, उंगलियों तक का सारा क्षेत्र जानेंगे। छोटे छोटे हिस्से में जहाँ जहाँ जो भी संवेदना है उसे जानेंगे। एक एक उंगली में से मन गुजारते हुए उसे भी देख लेंगे। हाथों के तलुओं में कई संवेदना हो रही है, हाथों के पिछले हिस्से में कोई संवेदना हो रही है। यूं कंधे से लेकर उंगलियों तक का सारा क्षेत्र जानेंगे। अब अपने मन को बाएं कंधे पर ले आए और बाएं कंधे से शुरू करते हुए बाह से मन गुजारते हुए कोहनी तक ले आएंगे और बाएं हाथ के पंजों तक, उसकी उंगलियों तक सारे क्षेत्र में देख लेंगे कहाँ कहाँ क्या हो रहा है। जैसे भी संवेदना है समझ लेना है, जान लेना है, कोई प्रतिक्रिया नहीं करनी है। हो सकता है हाथ में घड़ी है, उसका स्पर्श हो रहा होगा, हाथ में चूड़ियां होंगी, उसका स्पर्श हो रहा होगा। अब अपने मन को गर्दन पे ले जाएंगे, गले का सारा हिस्सा और गर्दन का पूरा हिस्सा जान लेंगे। कहीं कोई खाराश महसूस होती है, खुजली सी महसूस होती है, कहीं कोई दर्द है, ये सारी की सारी संवेदनाएं हैं। संवेदना का कोई नामकरण नहीं करना है, बस जान लेना है यहाँ संवेदना हुई। वो दर्द के स्वरूप में हो सकती है, चुभन के स्वरूप में हो सकती है, सूक्ष्म संवेदना हो सकती है, या स्थूल संवेदना जैसे कोई दर्द, भारीपन, संवेदना किसी भी प्रकार की हो सकती है। कपड़े का स्पर्श हो रहा है, ये भी संवेदना है। हवा का स्पर्श हो रहा है, ये भी संवेदना ही है। तो संवेदना का कोई विशिष्ट स्वरूप नहीं है। संवेदना तो संवेदना है, चाहे वो स्थूल संवेदना है या सूक्ष्म संवेदना है या कोई पीड़ा है, उसका कोई नामकरण नहीं करना है, बस जान लेना है। भूल कर भी किसी संवेदना को ढूंढने की कोशिश नहीं करेंगे। अगर संवेदना नहीं मिलती है तो कल्पना नहीं करेंगे कि मुझे इस प्रकार की संवेदना चाहिए, बिल्कुल नहीं। इस वक्त इस क्षण में जो कुछ भी हो रहा है उसे सिर्फ जानना है, साक्षी भाव से जानना है, तटस्थ भाव से जानना है, कोई प्रतिक्रिया नहीं करनी है, ना ही उसका कोई नामकरण करना है। ये संवेदना आई, ये संवेदना महसूस हो रही है, बस हमने जान लिया, इतना ही काफ़ी है। इन संवेदनाओं का हमें बस स्वीकार करना है। इस वक्त मेरे शरीर में ये संवेदना हो रही है। हमारे मन का ये मूल स्वभाव ही है कि कोई भी संवेदना हुई, कोई भी घटना घटी, हम उसे तुरंत प्रतिक्रिया करते हैं। अब हम अपने मन के इस स्वभाव को पलटने का काम कर रहे हैं। चाहे जैसी संवेदना हो जाए, मैं प्रतिक्रिया नहीं करूँगा, मैं प्रतिक्रिया नहीं करूँगी, बस उसे जान लेंगे और जैसे ही संवेदना मिल जाए हम आगे बढ़ जाएंगे। अगर संवेदना बहुत ज़्यादा तीव्र है, यानी बहुत दर्द हो रहा है, उसे थोड़ी देर के लिए ध्यान से देखे, थोड़ी देर उस संवेदना पे ठहर जाए, आधे मिनट, 1 मिनट, और देखने की कोशिश करें कि ये संवेदना कितनी देर के लिए चलती है।
तो आप पाएंगे कि जैसे ही आपने इस संवेदना को देखना शुरू किया, धीरे धीरे ये संवेदना मिटने लगती है, चाहे थोड़े समय के बाद ही सही, मगर ये संवेदना मिट ही जाएगी। जैसे ये संवेदना बनी थी उसी तरह ये संवेदना खत्म भी हो जाएगी। तो ये सूक्ष्म संवेदना क्यों ना हो या स्थूल संवेदना क्यों ना हो, कोई दर्द ही क्यों ना हो, ये संवेदना उठी है, ये मिटने वाली है। इस दौरान शरीर के किसी अन्य अवयव में हमें किसी प्रकार की संवेदना बड़ी तेज महसूस हो सकती है, घुटनों में हो सकती है, कमर में हो सकती है, पैरों में हो सकती है। उसे भी जान लेंगे और कोई प्रतिक्रिया नहीं करेंगे। अगर संवेदना बहुत ज़्यादा तेज है तो उसे साक्षी भाव से, तटस्थ भाव से देखेंगे, उस पर अपने मन को टिकाएंगे। तो जैसे ये संवेदना उठी है, ये धीरे धीरे खत्म हो जाएगी, और संवेदना खत्म हो जाए तो फिर से गले के क्षेत्र में फिर से अपने मन को ले आएंगे। अब अपने मन को चेहरे के क्षेत्र में ले आएंगे, सारे चेहरे का निरीक्षण करेंगे, गाल, होठ, नाक, आंखें, कपाल का क्षेत्र और नीचे के जबड़े का क्षेत्र, इस पूरे चेहरे का हम निरीक्षण करेंगे और कहाँ कोई संवेदना हो रही है इसे देखेंगे। कोई खुजली हो सकती है, कोई टिमटिमाती हुई कोई संवेदना आ सकती है, आकर के फिर से जा सकती है। कोई सूक्ष्म संवेदना, मच्छर काट रहा है, ऐसी संवेदनाएं भी आ सकती है। जरा भी आंखें नहीं खोलेंगे, ये संवेदना आई है, ये हमारा कल्याण करने के लिए आई है। न जाने कितने जन्मों से हमने अपना ये प्रतिक्रिया करने का स्वभाव बना के रखा है, और आज हमें मौका मिला है कि हम इन संवेदनाओं को सिर्फ जानेंगे, सिर्फ देखेंगे, कोई प्रतिक्रिया नहीं करेंगे। तो मन के स्वभाव को हम तोड़ने लगे। मन का जो प्राकृतिक स्वभाव हमने बना के रखा था, मन का प्रतिक्रिया करने का जो स्वभाव हमने बना के रखा था, उसे हम तोड़ने लगे। बड़ी कल्याण की बात हुई, जीवन की अद्भुत घटना हुई। कोई प्रतिक्रिया नहीं की, अपने मन के स्वभाव को पलटने लगे, कल्याण होना शुरू हो गया, जिंदगी संवरने लगी। तो ये संवेदनाएं कल्याण करने के लिए आ गई, हमारे जीवन में खुशियां लाने के लिए आ गई। इन्हें प्रतिक्रिया नहीं करेंगे। चाहे जैसी संवेदना है, बस उसे जानना है। हो सकता है ये पसीने की धार है जो कपाल से लेकर गालों से होकर नीचे की ओर आ रही है, इसकी भी कोई प्रतिक्रिया नहीं करेंगे। नाक पे अचानक से कोई खुजली सी उठती है, उसे भी प्रतिक्रिया नहीं करेंगे। गालों पर कोई संवेदना आती है, उसे भी कोई प्रतिक्रिया नहीं करेंगे। इनका स्वीकार करना है। अब अपने मन को अपने सांस के ऊपर ले आएंगे, भीतर आने वाली सांस, बाहर जाने वाली सांस, और इस सांस का जो स्पर्श है, ऊपर वाले होठ से लेकर नासिका के द्वारों तक का जितना हिस्सा है, उतने हिस्से में इस सांस का स्पर्श कहाँ हो रहा है, इसे जानेंगे। हो सकता है ये सांस ठंडी ठंडी मालूम हो सकता है ये सांस हल्की सी गर्म मालूम हो। जैसी भी है उसे जस्ट जान लेंगे, जैसी भी है उसे बस जान लेंगे। भीतर आते हुए सांस का स्पर्श कहाँ हो रहा है उसे जानेंगे, और बाहर जाते हुए सांस का स्पर्श कहाँ हो रहा है इसे भी जान लेंगे। कोई स्पर्श मालूम हो तो भी ठीक है, स्पर्श नहीं मालूम हुआ तो भी ठीक है। स्पर्श मालूम हुआ तो जान लेंगे स्पर्श मालूम हो रहा है, और स्पर्श नहीं मालूम हुआ तो भी जान लेंगे कि स्पर्श मालूम नहीं हो रहा है। इस वक्त मुझे कोई स्पर्श मालूम नहीं हो रहा है और कोई संवेदना महसूस नहीं होती, यह भी होश वाली ही अवस्था है, क्योंकि इस समय अपना मन इस क्षण में तो है, संवेदना कोई महसूस नहीं होती, इसका पूरा पूरा ज्ञान है। इसका मतलब हम होश में ही है। संवेदना मालूम हो रही है तो भी होश में है, और संवेदना को जानने का काम करते करते संवेदना मालूम नहीं होती, यह भी उतना ही सत्य है। तो जान लेंगे कि संवेदना मालूम नहीं हो रही है। अब सिर का निरीक्षण करेंगे। सिर के ऊपरी हिस्से में कहाँ कोई संवेदना महसूस हो रही है, कहाँ कोई भारीपन सा है, खुजली सी है, जो कोई भी संवेदना है बस जानेंगे। सिर के पिछले हिस्से में से भी अपने मन को गुजारेंगे। सिर के दाहिने हिस्से में और बाहिने हिस्से में से भी अपने मन को गुजारेंगे।
और इस तरह सारे सिर का धीरे धीरे निरीक्षण कर लेंगे और जानेंगे कहाँ कोई किस प्रकार की संवेदना महसूस होती है, और संवेदना महसूस नहीं भी होती तो भी कोई प्रतिक्रिया नहीं करेंगे, बस जानने का ही काम करेंगे। अगर मन भटकता है तो उसे फिर से अपने इसी काम पर ले आएंगे और संवेदना जानने का काम करते रहेंगे। अब सिर के सिरे पर, जो सिर के ऊपरी हिस्से का मध्य केंद्र है, उस छोटे से हिस्से पर अपने मन को टिकाएंगे। 1 इंच का क्षेत्र, उसी क्षेत्र में अपने मन को टिकाएंगे, वही अपने मन को केंद्रित करेंगे और वहाँ क्या हो रहा है इसे जानेंगे। हो सकता है ऐसी कोई संवेदना मिले जिसे किसी नाम से पुकारा नहीं जा सकता, वो भी संवेदना है, उसे भी जान लेंगे। अब अपने मन को एक साथ सारे शरीर का निरीक्षण करने में लगा देंगे, जानेंगे कहाँ कहाँ कैसी कैसी संवेदनाएं हो रही है। कहीं गर्मी है, कहीं ठंडापन महसूस हो रहा है, कहाँ पसीना है, कहीं दर्द हो रहा है, कहीं खुजली सी हो रही है, कहीं कहीं कोई अंग भारी हो चुका है। ये भारीपन भी एक तरह की संवेदना ही है, उसे भी जान लेंगे, उसे भी बुरा नहीं मानेंगे। अगर बहुत तेज दर्द हो रहा है, वो दर्द भी संवेदना ही है, उसे भी बुरा नहीं मानेंगे, बस जान लेंगे। सारे शरीर का निरीक्षण करना है, स्थूल से स्थूल, सूक्ष्म से सूक्ष्म संवेदनाएं शरीर में आपको महसूस अगर होती है तो उन्हें जान ले, और संवेदनाएं नहीं मिलती तो कपड़े का स्पर्श जान ले, हवा का स्पर्श जान ले। अब अपने मन की स्थिति कैसी है वो जानेंगे, अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है, खुशी है या टेंशन है या घबराहट है या कोई पीड़ा से मन परेशान हो रहा है, उसकी स्थिति का भी अंदाज़ा ले लेंगे, उसे भी जान लेंगे। और जैसे भी अपने मन की स्थिति है उसे बस जानना है और उसका भी स्वीकार करना है, इस वक्त मेरे मन की स्थिति ऐसी है। अब इस वक्त शरीर की अवस्था ये है और मन की अवस्था ऐसी है। शरीर की स्थिति ये है, मन की स्थिति ये है, बस जान लेंगे। दोनों ही अवस्था में कोई प्रतिक्रिया नहीं करेंगे, दोनों के लिए कोई प्रतिक्रिया नहीं करेंगे। प्रतिक्रिया नहीं करना यही कल्याणकारी अवस्था है और इसी से हमारे जीवन का कल्याण होने वाला है। जब जब हमने प्रतिक्रिया की थी या जब जब आज भी हमने प्रतिक्रिया की है, हमने अपने पुराने स्वभाव को दोहराया है, और जब जब हमने प्रतिक्रिया नहीं की है तब तब हमने नया स्वभाव बनाया है, नए स्वभाव की पुष्टि की है, और यूँ धीरे धीरे प्रतिक्रिया ना करने का स्वभाव हम बनाते जा रहे हैं और अपने पुराने स्वभाव को तोड़ते हुए नया स्वभाव हम बनाते जा रहे हैं। तो चाहे जैसी कोई भी घटना अपने जीवन में घटे, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हमारा मन हमेशा बैलेंस्ड रहेगा, हमेशा समता में रहेगा, हमेशा अविचलित रहेगा, और चाहे जैसी परेशानी हो हमें वो परेशानी विचलित नहीं कर सकेगी। अब अपने मन को अपनी आसपास की आवाज़ों पर ले जाएंगे, अपने घर की आवाज़ें, घर की बाहर की आवाज़ें, किसी के बोलने की आवाज़ें, नज़दीक की आवाज़ें या दूर से आती हुई आवाज़ें, इन सारी आवाज़ों को सुनने की कोशिश करना है। किसी भी प्रकार की गंध आ रही है उसे जानने की कोशिश करेंगे। अपने दोनों हाथों को एक साथ रगड़ेंगे और हाथों की गर्माहट को अपने चेहरे पे महसूस करेंगे और धीरे धीरे आंखें खोलते हुए अपने आसपास की स्थिति का जायजा लेंगे। वेरी गुड, थैंक यू सो मच।